الحمد لله الحمد لله نحمده ونسلم على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين صدق الله صدق الله العلي العظيم أو كما قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه ونبيه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بارك وسلم اللہ رب العالمین جل مجدہ الکریم کا بے پناہ شکر و احسان ہے کہ اسی کی مدد و توفیق سے آج ہم اور آپ نماز جمعہ کی ادائیگی کے لیے حاضر ہیں. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہم تمام کی حاضریوں کو قبول فرمائے, دونوں جہانوں میں بے پناہ حسنات و برکات کا سبب بنائے. عزیزان ملت اسلامیہ, ماہ مبارکہ کی مناسبت سے بزرگان دین و اولیاء کاملین رضوان اللہ علیہم اجمعین کے مقام و مرتبہ اور ان کی دینی و اسلامی خدمات, روحانی اعتبار سے ان کی عظمتوں پر گفتگو چل رہی تھی. اسی ضمن میں آج بھی چند باتیں آپ کی خدمت میں اولیاء کرام بالخصوص پیشوائے اولیاء محبوب سبحانی قطب ربانی معشوق حقانی سرچشمہ سلطانی سرکار سیدنا غوث العظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت طیبہ کے حوالے سے چند باتیں آپ کی خدمت میں عرض کرنے کی سعادت حاصل کرتا ہوں. قبل اس کے سلسلے گفتگو آگے بڑھے, ایک اور مرتبہ انتہائی عقیدت و محبت کے ساتھ بارگاہ رسالت میں بآواز بلند درود شریف پڑھ. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بارك وسلم. قرآن مقدسہ کی جن آیات مبارکہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا تھا, ان آیات مبارکہ کی روشنی میں مفہوماً گزشتہ جمعہ بھی کچھ باتیں عرض کی, آج بھی اس کا خلاصہ چند جملوں میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں. اللہ رب العالمین کی ذات پر کامل بھروسہ اور اعتماد کر لینے کے بعد انسان بے یار و مددگار نہیں رہ سکتا, یہ بات سب اپنے دلوں کی تصدیق پر تاش ہے. پروردگار عالم سے رشتہ ابدیت کے تقاضوں کو کمزور کر کے صرف مادیت پر زندگی کا انحصار کر کے, مال میرے لیے سب کچھ, دولت میرے لیے سب کچھ, شہرت میرے لیے سب کچھ, اور میں یہ جتنا حاصل کر لوں گا اتنا زیادہ کامیاب ہو جاؤں گا, یہ تصور انسان کو مادیت کے اس کیچڑ کے اندر پھنسا دے گا جس میں انسان باہر نکلنا تو کھجا. اس سلسلے میں جتنا بھی اپنے ذات کو اپنے وجود کو جنبش دیتا جائے گا وہ اتنا ہی زیادہ اس دلدل میں پھنستا ہوا چلا جائے. قرآن مقدس اور طالبات اسلام نے سب سے پہلے انسان کو جس بات کی تعلیم دی, وہ انسان اپنے آپ پر بھروسہ کرنے کے بجائے اپنے پیدا کرنے والے خالق و مالک پروردگار کی ذات پر توکل کی کیفیت اور اس پر بھروسے کو اپنی زندگی کی سب سے بڑی طاقت بنائے. یہ مومن کی زندگی کا وہ شیبہ ہے جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات پر عمل آوری کا نتیجہ صحابہ کرام علیہم الرضوان کی مقدس شکل و صورت میں پوری کائنات نے دیکھا. پھر اس کے بعد رسول پاک علیہ الصلاۃ والتسلیم کے تعلیم پر عمل کرنے والے اصحاب رسول اللہ کی مقدس جماعت کے ساتھ اسلام جیسا جیسا آگے بڑھتا گیا, صدی بہ صدی, ایک صدی گزری, دوسری آئی, دوسری گئی, تیسری آئی,
फिर उसके बाद इस सदी हजार साल में तब्दील होगा और यहाँ तक के 15वीं सदी हिजरी में हम और आप दाखिल हो गए। इस जमाने की पूरी तारीख का अगर हम जायजा लें तो आपको पता चलेगा मुसलमानों को कामयाबियां मादी दौलत की बुनियाद पर नहीं मिली, हुकूमत और इख्तदार की बुनियाद पर नहीं मिली, इज्जत और शोहरत ही की वजह से नहीं मिली, बल्कि मुसलमानों को कामयाबी सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन की पाक जात पर कामिल एतमाद और यकीन और भरोसे की बुनियाद पर मिली। अगर आप तारीख के तसलसल में इस बात को देखें, जितनी दुनिया की कामयाब तरीन इंसान और उनकी जमातें हैं उनमें सबसे ज्यादा कामयाब सहाबा ताबईन व तबे ताबईन अइम्मा मुज्तहिदीन औलिया कराम व बुजुर्गान दीन की मुकद्दस जमात है। आप इस मियार पर देखें, आज हमारा हाल मादियत के पीछे पढ़ते पढ़ते यहाँ तक पहुँच गया कि इंसानियत के अंदर से रूह तो बाकी रही लेकिन रूहानियत मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो चुकी है। इंसान की बसारत पर, इंसान की फिक्र पर, इंसान की अक्ल पर, यानी अपनी सोच, अपनी फिक्र, अपने ख्यालात और अपनी सोच इस तरीके से उसको अपनी गिरफ्त में ले ली कि आज एक इंसान मामूली सतह और दर्जे का अपने अक्ल को बुजुर्गान दीन की तालीमात के बिलमुकाबिल पेश करने की जुरत करता है। अल्लाह उसके रसूल के अहकाम के आगे अपनी बनाई हुई सोच और उससे मिलने वाली कामयाबी का फलसफा सोचता है। यहाँ तक कि मुकद्दस अंबियाए किराम की वो जमात जिनकी मुकद्दस ज़िंदगी और बिलखसूस मेरे और आपके आका सल्लल्लाहु ताला वसल्लम की सीरत तैयबा, बजाय इसके कि हम अपनी खामियों का, अपनी कमजोरियों का जायज़ा लेकर उसकी इसलाह कर लेते और उस तरफ अपने आप को गामजन कर लेते कि कामयाब लोग जिस रविश और राह पर चलकर कामयाब हो चुके उसके बिलमुकाबिल आज हमारा हाल बरक्स हो गया, उल्टा हो गया। हम उस उल्टी सोच की वजह से पूरी दुनिया के अंदर इतनी बड़ी तादाद में मौजूद हैं कि इस्लाम के 1500 साल में कभी इतनी बड़ी तादाद में हम दुनिया में मौजूद नहीं। इतनी ममलिकतें, इख्तियारात और इख्तदार, माल और दौलत जितनी आज मुस्लिम कंट्रीज और ममलिकतों के सरबराहों के पास है, इतनी दौलत तारीख इस्लाम में कभी मुसलमानों के पास नहीं रही। लेकिन आप देखेंगे अफसोस है, कल वो 313 होकर दुनिया में इतने कामयाब रहे, बामुराद रहे कि तारीख में उसकी मिसाल नहीं मिल सकती। आज हम अरबों में होने के बावजूद उनमें से कोई एक की तरह भी ना इल्म में, ना अमल में, ना मुकाम में, ना सोच में, ना फिक्र में, ना अल्लाह की जात पर भरोसे में टोटली अगर हमारी जिंदगियों का जायजा लें तो हम सिफर पर चले जाएंगे। फिर भी इंसान आज दावा करता है हम उनके बराबर, उनकी हैसियत क्या, अल्लाह वालों से कांधा मिलाया जा रहा, बुजुर्गान दीन की तौहीन की जा रही है और उनके मुकाम व मर्तबे को घटाया जा रहा है और अंदाज़े फिक्र इतनी घटिया हो चुकी है कि इंसान सारी पैरोकारी अमलन अकलन फैलन शैतान की करने के बावजूद अपने आप को रहमान का नुमाइंदा समझने की जुरत भी करता। तो ऐसे दौर में दावत फिक्र अमल ये है कि दुनिया की कामयाबी के लिए आप खूब आगे बढ़ें, साइंसी ईजादात तो इक्तशाफात से आप मुकम्मल तौर पर इस्तेफादा करें, ज़माने की तरक्यात को सलीके से बरतने के आदि बन जाएं। इज्जत दौलत शोहरत अगर अल्लाह ने आपको अता फरमाई है तो अल्लाह की रजा के दायरे में, अल्लाह की खुशनुदी के दायरे में रहकर उसका इस्तेमाल करें, इन चीज़ों से मना नहीं किया जाता। लेकिन जब बात दीन की आ जाए, जब बात ईमान की आ जाए, जब बात इस्लाम की आ जाए, जब बात आकाए दो जहां सरवरे कायनात सल्लल्लाहु ताला वसल्लम की इत्तेबा इताअत और गुलामी की आ जाए तो इंसान आगे की तरफ ना देखे कि मेरे दौर का फला मौलवी क्या बोल रहा, बड़ी मस्जिद का इमाम क्या बोल रहा, फला मुकाम से क्या दावत तो फिक्र दी जा रही है, इसकी तरफ तवज्जो ना करें। बल्कि अगर दीन में कामयाबी चाहते हैं तो ईमानदारी के साथ 1400 साल पीछे चले जाए। कितना दुनियावी तरक्की आप चाहते हैं तो एक कदम और आगे बढ़कर चले। एक कामयाब इंसान फलाह को समझते हैं तो उससे भी आप कामयाबी के लिए कदम आगे बढ़ा, इससे मना नहीं किया जाता। लेकिन जब दीन की बात आ जाए तो आप एक इंच भी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने, खुलफाए राशिदीन और महदीन के ज़माने को, उनकी तालीमात को, उसके बाद बुजुर्गान दीन अलिया अल्लाह
मुजतहिदीन इस्लाम जिनको परवरदिगार आलम ने तफक्कुह फी दीन अता फरमाया, बेशुमार मुकाम मर्तबे अपने फजल व करम से अता फरमाया, उनकी अजमतों के एतराफ के साथ अकीदे में उनसे हम आहंगी अख्तियार करें, इसी में हमारे लिए कामयाबी है। अब्दुल शरीफ अर्ज करें, मौजू से मुताल्लिक दो बातें अर्ज करता हूं। सल्लल्लाहु अलैहि नबी उम्मी बालिही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातम व सलामम अलैका या रसूल अल्लाह। अब वो लोग कामयाब कैसे थे? कुरान में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, सूरह हामीम अस-सजदा 14वें पारे में रब तबारक व तआला इरशाद फरमाता है कि बेशक वो लोग जो ये कहते हैं हमारा परवरदिगार अल्लाह है, जब अल्लाह को अल्लाह मान लिया तो अमली ज़िंदगी में भी उस पर इस्तेकामत के साथ जम गए। अल्लाह ताला उन पर फरिश्तों का नुज़ूल फरमाता है, उन्हें हर खौफ हुज़्न व मलाल से बेनियाज कर देता है, कदम कदम पर उन्हें उनके अजमतों के मुताबिक किए हुए वादे और जन्नत की बशारतें अता फरमाता है। जब अल्लाह किसी बंदे को अपना वली बना देता है, दुनिया व आखिरत में भी उसका वली ही रहता है। दुनिया में जिस तरह वह अल्लाह की रज़ा की ज़िंदगी गुजारते हैं, क़यामत में अल्लाह फैसले उनकी मर्जियों के मुताबिक करेगा, और ये कोई मामूली बात नहीं है। जो अल्लाह की रज़ा के लिए अपने आप को उसकी मर्ज़ी में फना कर देते हैं, उन नेक बंदों से अल्लाह रब्बुल आलमीन का वादा है। और क़यामत में जब अपने नेक बंदों को अल्लाह उठाएगा तो क़यामत की हैबतनाकियाँ अपनी जगह पर, मुसीबतें अपनी जगह पर, क़यामत का जो ख़तरनाक अदाब है, शदाइद हैं, वो सब अपनी जगह पर हैं। लेकिन अल्लाह के महबूब और नेक बंदे रब तबारक व तआला क़यामत में उन्हें उठाएगा तो इस हाल में उठाएगा कि रब तबारक व तआला उनका मेज़बान रहेगा और ये अल्लाह के मेहमान रहेंगे। तो अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आज पूरी कायनात का जायज़ा लेकर आप देख लें कि कौन ऐसा बंदा होगा जिसको परवरदिगार आलम ने ये बातें अता फरमाई। जब इसमें से रूहानी एतबार से कोई एक चीज़ भी हमारे अंदर अगर नज़र नहीं आ रही है तो आप इतना काम कर लें जहन और फिक्र की हाजिरी के साथ, इतना सोचें कि जब अल्लाह के जो वादे हैं वो सच्चे हैं या गलत। अल्लाह का हर वादा सच्चा है, उस पर ईमान भी मुतज़लज़ल नहीं हो सकता। तो फिर आज में क्या हो गया? कुरान पढ़ने वाले, हदीस मुस्तफ़ा पढ़ने वाले तो रूहानी एतबार से किस मुकाम पर पहुंच चुके हैं? इनमें से कोई एक बंदा तो ऐसा है जो तफक्कुह फी दीन में, इत्तेबा व इताअत रसूल में, मोहब्बत रसूल में कामिल व अकमल होकर उसकी ज़िंदगी हुज़ूर नबी करीम की सीरत तैयबा का, हुज़ूर की ग़ुलामी का, इत्तेबा व इताअत का नमूना नज़र आ रहा हो। रूहानियत पर कामिल तौर पर इंसान एतमाद व यकीन के बाद उसकी ज़िंदगियों का जायज़ा ले तो उसके सामने ये बात जाहिर हो जाती है कि रब तबारक व तआला ने अपने महबूब और नेक बंदों से जो वादे फरमाए, परवरदिगार उनकी ज़ात से दुनिया में उसको जाहिर कर रहा। ये बात अगर इस जाविये से आप जायज़ा लें तो मालूम होगा कि यह बड़ा गुमबहिर मसला है। अब इसका समझना भी इंसान के लिए बड़ा मुश्किल है। तो सीधी सादी बात यह है कि बुजुर्गान दीन और अल्लाह वाले जिनको अल्लाह ने वो मुकाम व मर्तबा अता फरमाया, कामयाबी के लिए हम उनके दामनों से चिमट जाए और उससे वाबस्ता हो जाए। बस ये एक फिक्र अगर पैदा हो गई, आपको मालूम है, लोग मोटी मिसाल देता हूँ ताकि आप अच्छी तरीके से उसे समझ लें। पहली बात, एक बहुत बड़ी शख्सियत के पास आपकी दावत होगी, बहुत बड़ी शख्सियत के पास एक दावत होगी। उस दावत में उसने चुन चुन कर ऐसे अफराद को बुलाया जो नामवर शख्सियतें थी दुनिया की, बड़े मुकाम वाले थे, मर्तबे वाले थे, उन्हें मधु के। अब आप देखते हैं कि एक साहब बड़े इज्जत वाले हैं, बड़े मुकाम वाले हैं, बड़े मनसब वाले, बड़े मर्तबे वाले। अब वो साहिब मनसब व मर्तब वाले की दावत में जा रहे हैं तो आप देखते होंगे कि वो कभी अकेला नहीं जाता, अकेला नहीं जाता। उसके साथ ज़रूर एक या दो आदमी ऐसे होते हैं जो उसके करीबी होते हैं, बाएतमाद रफीक होते हैं। इसके लिए वो सब कुछ हो सकते हैं, लेकिन जो आदमी दावत दिया उसके लिए तो कोई माने नहीं रखे। उसके साथ रहने वाले जो दीगर आदमी हैं जिसको दावत दिया था, वो सामने वाले के लिए कोई माने नहीं रखे। लेकिन इसके बावजूद जब ये इसके पीछे जाता है तो इसके लिए वही इंतज़ाम, वही नशिस्त, वही खाना, वही पीना, वही एहतराम, वही अदब और वही मोहब्बत, उसी खुलूस का मुजाहरा। ये जहाँ जा रहा
वो भी वहीं जा, ये जहाँ बैठ रहा वो भी वहीं बैठ रहा, ये जो खा रहे हैं वो भी वहीं खा रहा। गरज ये कि इसके लिए तो कोई इंतजाम नहीं किया गया था, लेकिन इसके बावजूद सारा मामला, बल्कि आप ईमानदारी से देखें, जिसे दावत दी गई वो तो सिर्फ चंद रुक में ही खाता है, मगर वो इतना अपना सब ढीला करके इतना खा लेते हैं कि 10 के बराबर हो जाए। मालूम यह होता है कि सारा पकवान इन्हीं के लिए किया गया था, ऐसे एतमाद के साथ सब कुछ हड़प लेते हैं। तो अब ये देखकर कोई टोकता भी नहीं, अरे भाई पहले तो तेरे लिए दावत की ही नहीं गई, अब आ गया है तो आ, फिर यह हाल कोई नहीं बोलता, सब खुशी के साथ उसका इस्तकबाल करते। एक महसूस मिसाल थी, इसके जरिए बोलना क्या चाहता हूँ, अगर साहिब इज्जत के साथ लग कर रहोगे तो वो जहाँ जाएगा जिसको लोग इज्जत के साथ बुलाएंगे वही इज्जत उसके साथ रहने वाले को भी मयसर आ। अब यही मामला दुनिया के हद तक नहीं, दीन के मामले में भी यही चीज है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पूरे कुरान मुकद्दसा में प्यारे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी सैकड़ों अहादीस मुबारका में मिल्लत इस्लामिया को जिस बात का पैगाम दिया हो ये है कि लोगों, अगर तुम दुनिया की कामयाबी और आखिरत की फेरोजमंदी चाहते हो तो अल्लाह के महबूब नेक बंदों के साथ जुड़े हो गए। इसको तो बहुत वाज़े अंदाज में कुरान ने बता ही दिया, अस्हाबे कहफ का जिक्र करके हम जैसे मोटे दिमाग वालों को, मोटी अक्ल वालों को समझाने के लिए अल्लाह ने एक मिसाल भी दी। वो मिसाल क्या है, अस्हाबे कहफ अल्लाह के वली थे, उस जमाने के जो पैगंबर हैं उनके उम्मती थे और उनकी जमात के मुबल्लिग थे, उन्होंने दीन की सयानत, हिफाजत, तबलीग और इशाअत के लिए बड़ा काम किया था। जमाने की दस्त दराजियों और बदमाशियों से उनकी जान बचना नामुमकिन हो गई, तो वहाँ से पनाह लेके लिए हिजरत करके जब दूसरे मुकाम पर जाने को तैयार हुए तो उनके साथ जो उनके दरबार पे पड़ा रहने वाला, उनसे करीब रहने वाला कुत्ता था वो भी चला गया। और नतीजा क्या निकला, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने असहाब कहफ का जिक्र, खूबी देखो अब कुरान पाक की सूरह कहफ उठाए 15वें पारे में आप पढ़ेंगे बड़ी तफसील के साथ, मैं सिर्फ इशारा करता हूं, अल्लाह ने अस्हाबे कहफ का जिक्र किया। क्या, किसका, अस्हाबे कहफ का जिक्र किया। अब कहता जा रहा, लोग कहते हैं उनकी तादाद गिनाई जा रही, किसकी, अस्हाबे कहफ की, कहा जाता अस्हाबे कहफ कितनी तादाद में थे। अब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो कहा जाता था उसको दोहराता, उसके साथ साथ कहता है उनके साथ उनका कुत्ता था, उनके साथ उनका कुत्ता। अब के लोग कहते हैं वो तीन थे, उनका चौथा उनका कुत्ता था, लोग कहते हैं वो चार थे, उनके साथ उनका कुत्ता। अब ये कोई बात है ना इंसान, अब मैं अपनी बात कहता हूं, ना इंसान कुत्तों में शुमार है ना कुत्ता इंसानों में शुमार है, अलग अलग है ना। लेकिन परवरदिगार आलम इरशाद फरमाता है कि जहां उनका जिक्र किया साथी कहता उस उनके साथ उनका कुत्ता था, फिर कहा उनकी इतनी तादाद थी, फिर उनके साथ उनका कुत्ता था, एक बार नहीं तकरार के साथ दोहराया गया। असहाबे कहफ की तादाद जो राय थी जुबानों पर आवाम के, उसका जिक्र करता है और कहता है उनके साथ उनका कुत्ता। बात यह समझ में आई, अगर कुत्ता भी अल्लाह के वलियों के दरबार से उनकी सोहबत और संगत को अख्तियार कर ले तो रब तबारक व तआला उसको भी उनके दरबार से जुदा करना गवारा नहीं करता। तालीम ये दी जा रही, अब मालूम ये होता मेरा रब अस्हाबे कहफ से लग जाने वाले कुत्ते को उनके दर से वाबस्ता कर दिया तो उनसे लगे रहने वाले कुत्ते को उनसे जुदा करना गवारा नहीं किया। अब ये कौन सी जमात है भोंकने वाली जो उससे भी ज्यादा गई गुजरी है, इंसानों ही को अल्लाह से काट देने के लिए भोंकते जा रहे हैं। फर्क इतना नजर आता है, वो चार टांग का था तो ये बस दो टांग के, वफादारी में वो इनसे बड़ा होगा। अगर कम से कम उतनी वफादारी भी अल्लाह वालों के साथ पैदा हो जाए तो आप यकीन मान लीजिए परवरदिगार आलम अपने फजल व करम से यकीनन मिल्लत इस्लामिया के लिए वो मुकाम व मनसब अता फरमाएगा। इसके बेशुमार वाकियात भी हैं, आयात मुबारका भी हैं, अहादीस भी हैं, जिसमें सोहबत के ताल्लुक से, गुरबत के ताल्लुक से परवरदिगार आलम ने सिर्फ नस्बत की वजह से कैसे जर्रों को उठाकर आफ्ताब बना दिया।
अब उस तफसील में गए बगैर अभी इतनी बात जहन में रख लें, पीरा ने अपनी सरकार से इब्न गौसुल आज़म दस्तगीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की मुकद्दस हयात तय्यबा का जिक्र हम कर रहे थे, तो इस तमहीद के बाद आपकी जहन साजी के लिए जो अर्ज़ किया अब ये जहन में बैठा लें। पीरा ने पीर हुज़ूर से इब्न गौसुल आज़म दस्तगीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उसी कड़ी का एक हिस्सा है, उसी कड़ी का एक हिस्सा है, और अल्लाह ने आपको इस शान से दुनिया के अंदर पैदा फरमाया और दीन की इस शान से खिदमत ली, क़यामत तक उसकी अनमिट नुकूश दुनिया के अंदर बाकी रखी। कायनात मिलकर भी उन नुकूश को अगर मिटाना चाहे, अल्लाह की इज्जत की कसम खुद मिट जाएंगे, लेकिन अल्लाह के महबूबों ने जो ज़माने के अंदर अपने अल्लाह की कुदरत की निशानियाँ अपने करामात के जरिए सबक फरमा दिया, उसे दुनिया मिटा नहीं सकती। इसकी चंद मिसालें सरकार से जुड़ा गौसे पाक के हवाले से मैज करके सिलसिले गुफ्तगू इख्तिताम तक पहुँचा देता हूँ। इंतहाई मोहब्बत के साथ बाआवाज़ बुलंद दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन बारिक व सल्लिम। इस्लाम को दुनिया में आए 5वीं सदी में पहुँच गया था, 5वीं सदी का अवाखिर 6वीं सदी की इब्तिदा। इस तारीख को अगर आप हिस्ट्री के हवाले से पढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि मिल्लत इस्लामिया के सरों पर एक तो ये तबाही के गहरे गारों में गिर चुकी थी और दूसरा तबाही और बर्बादी के आसमान उनके सरों पर मंडला रहे थे। आप उस वक्त को अगर इराक अरब दुनिया का जायजा लें, इराक का दुनिया का जायजा लें, शाम मिस्र का, उस जमाने की तुर्की का जायजा आप लें, तो आपको पता चलेगा कि हर तरफ एक किस्म की का सुकम आ गया था और अजीब इंतशार मिल्लत इस्लामिया में बरपा था। यूं समझ लें दीनी एतबार से क़यामत सुग़रा मुसलमानों के दरमियान बरपा थी। हुकूमतें हवस और नफ्स की तकद्दू में पढ़ करके आपसी रंजिशों ही उनकी जिंदगियों का मकसद बन गया था। हर तरफ एक पुरआशोब दौर, पुरफितन जमाना। 5वीं सदी का यानी इस्लाम पर अभी गुजरा नहीं था कि इस्लाम को मुसलमानों ने अपने अंदर इंतशारात की जद पर ले जाने की वजह से कमजोर कर दिया। एक मरकजियत का तसव्वुर खत्म हो गया था रूहानी एतबार। अब आप देखें कि एक जंगल का आलम है, इस आलम में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पीराने पीर सरकार सय्यिदुना गौसुल आज़म दस्तगीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को मरकजियत का मुकाम अता फरमा कर कायनात इंसानी और बिलखसूस दीन पाक मुस्तफ़ा की तजदीद और हुज़ूर नबी अकरम के दीन इस्लाम की ज़िंदगी का ज़रिया बनाकर दुनिया में पैदा कर दिया। अगर आप सोचते होंगे कि हुज़ूर गौसे पाक का एहसान क्या है ज़माने पर, जिस माहौल माहौल में हम और आप परवरिश पाते हैं, यहाँ पर यह बताया जाता कि ये मामूली सी किताब चंद सफ़ात पे लिखी जाने वाली, ये बहुत कुरान व हदीस की का अजीम शाहकार है। ये किताब के पढ़ते पढ़ाते जमाने के अंदर इनकलाब बरपा हो गया और इस किताब का लिखने वाला जो बानी व मोबानी था उसकी ज़िंदगी के कारनामे इतने बड़े थे कि आप सुनते सुनते अंदाज़ा नहीं कर सकते। बताया जाता उस मिल्लत इस्लामिया के चंद अफराद को जमा करके एक टुकड़ी जमात बना देने वाला अपनी जमात के जरिए दुनिया में इतना बड़ा इनकलाब बरपा कर दिया, उनकी वजह से दुनिया में ये हो गया, दुनिया में ये हो गया, दुनिया में ये हो गया। अब यही बताया गया, उठते यही बताया जा रहा, बैठते यही बताया जा रहा, सोते यही सुनाया जा रहा, उठते यही सुनाया जा रहा। तो जिस कौम को झूठी रिवायात सुना सुना कर अपनी तहरीक की अजमत लोगों के दिमागों में बिठाने से उन्हें फुर्सत है नहीं, एक खास नुक्ते नज़र की बुनियाद पर इसी नज़रिए को आगे बढ़ाने की नापाक कोशिश हर सतह पर की जा रही है, तो उस ज़माने में आप क्या उनसे उम्मीद करेंगे कि ये पाकीज़ा हस्तियों का जिक्र करें जिनके नुकुश कदम पर चलकर मुसलमानों ने कामयाबी चार दागे आलम में हासिल की है उनका जिक्र करेंगे? अबस है। अब इसके लिए उनकी करामातों को अपने इन छोटे छोटे मौलवियों की करामात को भी वजा किया गया। औसे पाक की करामतें जब कसरत से बयान की जाती हैं तो अब सोचा गया कि करामत के जिक्र से इंसान मुतासिर होता है, तो इन्होंने दूसरा काम क्या किया,
इतनी मोटी कई जिल्दों पर किताबें लिख दी कि हमारे हजरत से ऐसे हुआ, हमारे हजरत से ऐसे हो, मुझे इख्तलाफ नहीं तुम्हारे हजरत से क्या हुआ है या नहीं, लेकिन तुम्हारे हजरत से बड़े मेरे हजरत सरकार गौसे आज़म दस्तगीर हैं, उन्हीं के नकुश कफे पा के सत्ते में दीन को फिर जिंदगी मिली, दीन जिंदा हुआ। आपका हजरत, आपके हजरत का जिक्र बाद में कर लेना, अगर तुम इस्लाम के वफादार हो तो इस्लाम की अजमतें जो तुम्हारे घर घर की दहलीज तक पहुंची उन्हें पहले याद कर लेना। बस इतनी सी गुजारिश। और गौसे आज़म दस्तगीर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का मुकाम मर्तबा कितना बुलंद है और दीन के हवाले से आपने कितना बड़ा काम अंजाम दिया। वक्त तो इतना ज्यादा नहीं, मैं तफसीलात में जाऊँ और इशारे किए बगैर रह भी नहीं सकता, इसलिए चंद मिनट ज्यादा हूँ कोई बात नहीं। आज एक अहम नुक्ते पर गुफ्तगू करके एक बात आपके जहन में उतारने की कोशिश करता। हाल ये हो गया, हमारी जब हम कमजोर होते हैं ना, सामने वाला उसका फायदा उठाता, ये फितरत है, जमाने का तरीका। आप सिर्फ अपने हाशिया बरदार लोगों का जायजा ले लें, जब आप ताकतवर थे ना तो जो आदमी आपके सामने आकर हाथ बांध देता था, जब थोड़े आप कमजोर हो जाएंगे तो ठहरने का अंदाज बदल जाएगा, वो आपके सामने सीना तान कर खड़े हो जाएगा। सिर्फ चंद महीनों का फर्क, सालों का फर्क, जमाना थोड़े फर्क के साथ ये हालात हो जाते हैं। अब ऐसे जमाने में आप देखें, कुल्लियतन ये कमजोरी पूरी कौम में आ गई है, तो नतीजा ये निकला यहूद भी सीना तान कर इस्लाम के बिलमुकाबिल खड़े हो चुके, नसरानी भी खड़े हो चुके थे, आतिशपरस्त भी खड़े हो चुके थे, खुद मुनाफिकाना किरदार अदा करने वाले लोग भी इस्लाम को बेहुदूम से उखाड़ कर अपनी जड़ें मजबूत करने के चक्कर में उन्होंने इस्लाम पर, मुसलमानों पर अंदरूनी सतह पर जो तबाही के मुंह दहाने खोल दिए थे, ये सारी चीजें आप बहुत तवज्जो के साथ पढ़े और जायजा ले आपको समझ में आएगा। अब सिर्फ यहाँ इतना समझने की कोशिश करें, हालात इस तरीके से कमजोर हो गए, पिराने फिर सरकार सैयदना गौसे आज़म दस्तगीर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब दुनिया में तशरीफ लाए और आपने अपने मुजाहिदात के जरिए, रियाजात के जरिए, इत्तेबा व इताअत रसूल के जरिए और अपनी रूहानियत के जरिए सबसे बड़ा काम क्या किया, ये जो इस्लाम के अंदर मुसलमानों की वजह से कमजोरी पैदा हो गई थी, हुजूर गौसे पाक इस्लाम की शान अजमत की बहाली के लिए मैदान इल्म अमल में कदम रख दिया। दो मिसालें सिलसिले की अर्ज करता हूँ। हुजूर गौसे पाक ने दो चीजों को जारी फरमा दिया, एक खिताबात का सिलसिला था, क्या पिराने पीर सरकार ने खिताब को अपनाया दीन इस्लाम की इशारत के लिए। अब खिताबात का हाल ये हो गया था कि सरकार गौसे जीलानी जिस मदरसे के अंदर खिताब फरमाते, चंद दिनों में वो तंग दामानी का शिकवा करने लगा। आप बड़ी मस्जिद में पहुंच गए, वहां का खिताब होने लगा, वो तंग दामानी का शिकवा करने लगे। वो जवारे बगदाद के बड़े बड़े इलाकों और मैदानों का इंतखाब किया गया, उसमें कमी वाक़ होने लगी। पिराने की सरकार गौसे आज़म दस्तगीर के खिताब को अल्लाह ने इतना मुअस्सर बना दिया था, सरकार गौसे जीलानी जब मिंबरे रसूल पर खड़े होकर खिताब के लिए जुबान खोलते, आलमे बाला से परवरदिगार सुकून को नाजिल फरमा देता, बैठने वालों के सीनों पर परवरदिगार आलम ताबूत सकीना का नूर उतार देता था, ज़हन और फिक्र की गिरहें खुलती, हुजूर गौसे पाक के चेहरे पर नजर पड़ती, फिर जब मेरे आका अपनी जुबान मुबारक खिताब के लिए वा फरमाते तो रब का करम ऐसे होता कि 70,000 से जायद का मजमा हुजूर गौसे जीलानी की बारगाह में खिताब के लिए सुनने को खड़े होता। जैसे ही हुजूर अपनी जुबान को खोलते तो सामने वाला आदमी जैसे खिताब की आवाज को सुनता, सबसे आखिर में बैठने वाले तब के रब आवाज को पहुंचा देता। ना कोई सोती आला था, ना लाउड स्पीकर होते, ना कोई सिस्टम उस वक्त था। हुजूर गौसे पाक की खिताब को परवरदिगार आलम ने इस तरह कायनात में वसी कर दिया। फिर उन खिताबात को सैकड़ों की तादाद में आपके जो लोग हैं वो लिखना शुरू करते थे। कहा जाता है हुजूर खिताब के लिए खड़े होते, दर्स के लिए बैठते तो सबसे ज्यादा हुए जमीन पर, वो जमाना बड़े बड़े उलमा का भी था ना, मुख्तलिफ इलाकों में काम करते,
लेकिन हुजूर गौसे आजम दस्तगीर रज़ी अल्लाह तआला की मजलिस मुबारक में हुजूर के खिताबात को आगे बढ़ाने के लिए आपकी जुबान फैज़ तर्जुमान से निकलने वाले जुमलों को सफ़ों पर मुंतकिल करने के लिए जो जमात लिखती जायजा लेने वालों ने यह बताया, हुजूर गौसे जीलानी के जमाने में सबसे ज्यादा खिताब वास को जो नोट किया गया उसके लिए जो कलम इस्तेमाल किए गए न उससे पहले किसी आलिम दीन की मजलिस में इतनी कसरत के साथ कलम लिखे गए और ना ही उतनी ज्यादा सियाही का इस्तेमाल हुआ। एक एक जुमले को अल्लाह महफूज करने के लिए गैबी इंतजाम का आलम इस तरह फरमा दिया और हुजूर गौसे जीलानी रजी अल्लाह तआला के खिताब की असर अंगेजी का आलम यह होता, हजारों की तादाद में लोग बैठते, गुनाहगार आता तो खिताब खत्म होने से पहले नेकोकार बन जाता, फासिको फाजिर आता तो तौबा करके उठ जाता, काफिर आता तो दामन इस्लाम से वाबस्ता हो जाता और पीरा ने पीर सरकार गौसे जीलानी रजी अल्लाह तआला के खिताब की खुसूसियत का आलम यह था, आप मजमे पर एक मरतबा तायराना नजर डालते तो जो जिस नीयत के साथ मजलिस पाक में हाजिर होता हुजूर गौसे आजम उसकी नीयत के मुताबिक अपने खिताब में जवाब अता फरमा देते, उठने से पहले वो तसल्ली की एक कैफियत अपने दिल में पैदा कर लेता। हुजूर गौसे आजम दस्तगीर रजी अल्लाह तआला की असर अंगेजी खिताब का आलम यह था कि जब आप खिताब के लिए खड़े होते गुनहगार तो तौबा कर ही रहे हैं, दामन इस्लाम तो से तो कुफार वाबस्ता हो ही रहे हैं, फासिक व फाजिर तौबा तो कर ही रहे, लेकिन इसके साथ जिनके दिल जिंदा और बेदार होते सरकार गौसे जीलानी जब अल्लाह की खशियत का जिक्र करते तो लोगों के दिलों में अल्लाह का खौफ ऐसे पैदा हो जाता वो जिसम एक मछलियों के मानंद तड़पने लग जाती थी और अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ला मजदहुल करीम की मारिफत का जिक्र करते तो ऐसे मालूम होता कि कुलूब अल्लाह की मोहब्बत से सरशार हो रहे, हुजूर नबी अकरम की इत्तेबा व इताअत का जिक्र फरमा देते तो ऐसे मालूम होता कि हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तय्यबा एक खास अंदाज के साथ लोगों के जहन व फिक्र में उतर रही है और ये उठते उठते मुत्तबे रसूल बनकर उठ जाता। इतना ही नहीं, हुजूर गौसे जीलानी का जब खिताब खत्म होता तो इंसान ही नहीं उठते मजलिस से जनाजे उठ जाते थे। अल्लाह तबारक व तआला ने आपके खिताब को ऐसा मिल्लत इस्लामिया को जिंदा करने का सबब बना दिया, आपके खिताबात से आलम में एक इनकलाब बरपा हो गया और इसके बेशुमार वाकियात। इसके साथ आप थोड़ा सामने आ जाए तो हुजूर गौसे पाक ने तरबियत का निज़ाम दुनिया में कायम फरमाया। क्या किया? तरबियत का निज़ाम कायम फरमा दिया। अब ये जो आप सुनते हैं ना सिलसिले कादरिया, सिलसिले सोहरवर्दिया, सिलसिले नक्शबंदिया, सिलसिले और जो चिश्तिया, ये जो सलासिले अरबा हैं मशहूर चार, इनके साथ जब आप जायजा लेंगे कि सिलसिले चिश्तिया के बुजुर्गान दीन ने तजदीद का इतना बड़ा कारनामा अंजाम दिया, सरकार ख्वाजा मौदूद चिश्ती रज़ी मौला अन्हु के हवाले से सिलसिले चिश्तिया तो गरीब नवाज सरकार से पहले निदाइश था, उसके काबिरीन थे, लेकिन आज पूरी दुनिया में इस सिलसिले की पहचान गरीब नवाज सरकार हो, आप उस सिलसिले के एक पीर हैं, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ला मजदहुल करीम ने आपसे कितना बड़ा काम लिया। सिर्फ बर्रे सगीर में आपकी तारीख का जायजा लें तो मालूम यह होगा कि सरकार ख्वाजा हिंद ने हजारों नहीं लाखों लोगों को दामन इस्लाम से वाबस्ता कर दिया और इतने मुनज्जम तरीके से एक उसूली सिस्टम के साथ इस्लाम की तबलीग को राइज फरमा दिया कि आज करीब 900 साल का अरसा गुजरने के बावजूद खानकाह चिश्तिया जो पूरे बर्रे सगीर में आज भी फैली हुई हैं, पिछली सदियों में अगर उनका जायजा लें तो आपको मालूम होगा कि एक एक खानकाह से वाबस्ता हजारों गैर मुस्लिमों ने खुद ना इस्लाम कबूल किया, इस्लाम के मुबल्लिग बन गए। और नक्शबंदिया सिलसिले में आप चले जाएं, इन्होंने जो रूहानियत का निज़ाम दुनिया में बरपा किया, अरब मुमालिक ही नहीं, ऐसे मुल्कों में चले जाएं आप जिनका ताल्लुक यूरोप से है, ऐसे मुमालिक में चले जाएं जिनका ताल्लुक अमेरिका से है, ऐसे मुमालिक में चले जाएं जो इस्लामी ममलिकत नहीं है, लेकिन आज भी आप देखेंगे कि उन बुजुर्गान दीन की पिछली सदियों में कायम की हुई खानकाहों के जरिए से अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ला मजदहुल करीम ने इतना बड़ा काम लिया सिलसिले के मुरीदों से कि यूरोपीय ममालिक में भी इस्लाम की धमक आपको महसूस होने लगी। और बड़े पिन ड्रॉप साइलेंट के साथ, बड़ी सुकून इत्मीनान की कैफियतों के साथ इंसानी ज़रूरतों की तकमील अपने तालीमात को बनाकर उन्होंने सिलसिले को आगे बढ़ा दिया। अब आप देखें ये सलासिले अरबा ही हैं,
जिनके अकाबिरीन ने जब देखा कि ये उलमाए जाहिर वक्त के बादशाहों से मेल जोल इख्तियार करके अब जुबानें इनकी हक बोलने से कतरा रही, तो इन्होंने क्या किया कि अपने आप के लिए दरबारी उलमा से, बादशाहों के दरबारों से इतनी दूरी अख्तियार कर ली कि वक्त के सरबराह ने ममलकत उनसे मुलाकात के लिए जाना भी चाहते तो वो मिलने से कतराते थे। किससे मिलने से कतरा, ऐसे आपको हजारों वाकियात मिलेंगे। एक दो मिसालें नस करता हूं। एक बुजुर्ग के पास एक बादशाह मुलाकात के लिए गए, उन्होंने बहुत न चाहते हुए उन्हें वक्त दिया। देने के बाद खाने पे मधु करके बिठा लिया। जैसे ही सरबराह वक्त शहंशाह वक्त उनके आस्ताने पर आके अंदर कदम रखा, आने तक तो आप खामोश रहे, जैसे ही वो सलाम करके अंदर कदम रखा, आपने अपने दोनों तरफ के चरागों को बुझा दिया, अंधेरे में गुफ्तगू की और उसे वापस कर दिया। लोगों ने पूछा कि हुजूर वो वक्त का बादशाह सरबराह शहंशाह वक्त था, आपसे मिलने के लिए आया, आपको सब कुछ मालूम होने के बावजूद उसके आते ही आपने चराग क्यों गुल कर दिया? तो इरशाद फरमाया कि कहीं इसके लबो लहजे और चेहरे के देखने की बुनियाद पर मेरे दिल में दुनिया की मोहब्बत न पैदा हो जाए, तो मैंने चराग गुल कर दिया ताकि जो बात करना चाहता अंधेरे में करूं, ना उसे मेरा चेहरा देखने की नौबत आए ना मुझे उसका चेहरा देखने की नौबत आए। इस तरह उसका काम निकल गया। एक बहुत बड़े बुजुर्ग थे, उनके आस्ताने पर एक वक्त का बहुत बड़ा बादशाह शहंशाह उनसे मिलने, इत्तेफाक से वो जैसे ही पहुंचा उनके दरबार के सामने बाहर चौखंडी पे कुत्ता बैठा हुआ था, आते ही भौंकना शुरू कर, बहुत तेजी से भौंक रहा शहंशाह वक्त को। अब वो गड़बड़ मच गई, अल्लाह वाले बाहर आया दरवाजे से, तो नजर उठा के देखी शहंशाह वक्त तशरीफ ला रहे और उनके पीछे कुत्ता पड़ा हुआ, और जो उसको छुड़ाना चाहता किसी की बस की बात नहीं है कि कुत्ते को उनके पीछे से छुड़ा रहा। सरकार आगे गए, उस कुत्ते से इरशाद फरमाया, खामोश रह, तेरा भाई आ रहा। क्या कहा? खामोश रह, तेरा भाई आ रहा। और बुजुर्गाने दीन की आप देखेंगे, एक बुजुर्ग के पास बहुत जबरदस्ती से एक साहब मुलाकात के लिए एक बादशाह चले, तो उन्होंने कहा नहीं, मैं दरवाजा खोल के जबरदस्ती घुसूंगा क्योंकि मुझे अल्लाह ने इख्तियार दिया। अब वो खामोशी अख्तियार कर ली। जैसे ही वो वाकई दरवाजा खुला अंदर आए तो आप पीछे की दीवार से बाहर निकल गए। बहुत देर तक वो बैठे इंतजार करता रहा, लोगों से कहा कि भाई हुआ क्या, हजरत आए नहीं? पूरे मकान का जायजा लेने के बाद इरशाद फरमाया, हजरत मकान में है ही नहीं, और बैठ बैठ के इंतजार करके वापस चल। ये चंद वाकियात की तरफ इशारा मैं इसलिए किया, इन्होंने दुनिया और दुनियादारों से अपने आप को इस हद तक बचाया। अब बचा के किया क्या? रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के दीन की तजदीद और इहया का काम इतनी खामोशी से अंजाम दिया, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस्लाम की असल सूरत और शक्ल इनके तालीमात के सबके फिर दुनिया में जिंदा कर दिया। अब हुजूर गौसे आदम दस्तगीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का फैजान क्या है, आप देखेंगे रूहानी एतबार से यह सलासिले अरबा, अगरचे कि आज उनकी तादाद सैकड़ों हो गई, लेकिन इब्तदान अगर उसको देखेंगे तो ये चारों सिलसिले के बुजुर्ग, चाहे वो कादरी हो, चाहे वो नक्शबंदी हो, चाहे वो चिश्ती हो, चाहे वो सुहरवर्दी हो, इन अकाबिरीन का आप जायजा लें उनकी खिदमत का, तो आपको जानकर खुशी होगी ये सिलसिले तो चार हैं मगर इन तमाम सिलसिलों में फैजान गौसे आजम दस्तगीर का है। आपने इस तरीके से निजाम कायम कर दिया दुनिया में इस्लाम को आगे बढ़ाना। अब एक दो मिसालें यूं अर्ज करता हूं। हुजूर गौसे जिलानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस्लाम की तजदीद और इहया के लिए जो नज़्म व ज़ब्त के साथ इस्लाम को कायम कर दिया, एक तो खिताबात का सिलसिला जारी फरमा दिया था, दूसरा तारीख में ये बात आती है हुजूर गौसे आज़म दस्तगीर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने ज़ेरे तरबियत, मैं भी रूहानियत की बात नहीं कर रहा हूँ, मादी एतबार से मादी दुनिया का जो मुकाबला हुजूर गौसे आज़म ने इस्लाम को हयात देने के लिए, उसके तालीमात को सरेनो जिंदा करने के लिए दुनिया में किस तरीके से एक मरबूत निज़ाम बनाया, वो अर्ज कर रहा। कहा गया ये तो खिताबात का सिलसिला, मवाइस का सिलसिला, तहरीरों का सिलसिला, तफक्कुह फिद्दीन का सिलसिला, उसके साथ साथ हुज़ूर गौसे पाक की रूहानियत, आपके करामात, आपकी तालीमात, ये सब ईरान पीर सरकार ने इस्लाम को आगे बढ़ाने के लिए मुबल्लिगीन, एक तरफ वली कामिल भी होता, दूसरी तरफ आलिम दीन भी होता।
ऐसी जमातें तैयार करना शुरू कर दी। ईरान पीर हुजूर गौसे आजम ने यह सिलसिला अव्वल दिन से शुरू फरमा दिया। एक दो शागिर्दों मुरीदों को इधर इल्म दीन से वाबस्ता करते, उधर इल्म मारिफत की दौलत से मालामाल करते। करने के बाद उससे इरशाद फरमाते कि आप जाओ खानखा से निकलकर रस्म शब्बीरी अदा करो, जहां इस्लाम और मुसलमानों को तुम्हारे खिदमत की जरूरत है वहां पहुंच जाओ और वो खिदमतें अंजाम दे देना, वहां मुकल्लफ करके पाबंद करके आप भेज देते। मुअर्रिखीन फरमाते एक वक्त ऐसा भी आ जाता कि हुजूर गौसे आजम मुबल्लिगीन को तजदीद दीन व इहया के लिए तैयार करके भेज रहे होते और उस जमात के नुमाइंदों की तादाद सैकड़ों में होती थी और एक को पाबंद करके तुम इधर जाके काम करना है, तुम इधर जाके काम करना है, तुम इधर जाके काम। उनकी तादाद बार दफा 400 से जायद भी हो गई कम हो बेश। तो यह सिलसिला हुजूर गौसे आजम दस्तगीर ने जारी व सारी फरमा दिया। अब रूहानियत का निजाम इतना मजबूत कर दिया, उधर मसालिक को मजबूत फरमा दिया, फिर इधर तजदीद दीन और इहया के लिए ऐसे बड़े कारनामे अंजाम दिए। सरकार गौसे आजम दस्तगीर अली अल्लाह तआला अन्न अपने यहाँ बगदाद में दीन इस्लाम की तजदीद और इहया का एक और रूहानी काम अंजाम दिया। जानते हो वो काम क्या है? हुजूर गौसे आजम ने अपनी खानका शरीफ में दो चीजें बड़ी शद्दोमत के साथ जारी फरमा दी। नंबर एक, दुनिया का कोई भी मजलूम, दुनिया का कोई भी बीमार, दुनिया का कोई भी काबिल मुआवनत जिसका ताउन करना जरूरी हो, ऐसा शख्स गौसे जिलानी रजी अल्लाह अन्हु की दहलीज पर पहुंच जाता तो मेरे सरकार उसके लिए उसकी जरूरत के मुताबिक सारी चीजों का इंतजाम फरमा देते। नंबर दो, इधर तो मदरसा कायम फरमा दिया और मदरसे से लोगों को यानी इल्म दीन की कलबी हयात मदरसों से थी, आज भी इल्म दीन की इस्लाम की हयात मदरसों से है। कयामत तक इस्लाम को बचाना चाहते हो तो मदरसों को मजबूत करो। तुम चाह के अगर बहुत कुछ काम करो कुछ नहीं कर सकते, आज उस काम का नक्श नजर आएगा कल मिट जाएगा, लेकिन अगर दीन को जिंदा करना चाहते हो तो तदरीस का निजाम इस तरीके से मजबूत कर दो, दर्स और तदरीस का सिलसिला कयामत तक इस्लाम को रेढ़ की हड्डी का जरिया बनता रहेगा। हुजूर गौसे आजम ने यही काम सबसे पहले फरमाया। लोगों को किस तरीके से जोड़ दिया, एक मिसाल अर्ज करता हूँ। ताउन की बीमारी फैल गई, हैजा फैल गया, लोग आके अर्ज करने लगे कि हुजूर पूरे बगदाद ने कोई बीमारी अपने घेरे में ले ली, हजारों की तादाद में लोग मर रहे। हुजूर गौसे पाक ने इरशाद फरमाया, अच्छा तो उन सबसे कह दो जो इस बीमारी में मुब्तला हुआ मदरसे कादरिया के अतराफ में जो घास उगती है उसे खाए और पानी पी ले, अल्लाह उसकी मौत को हयात में बदल देगा। कादरिया के मदरसे का मुकाम क्या है? एक साहब सरकार गौसे आजम के पास आए, वो साहिब कश बुजुर्ग थे, उन्होंने देखा कि उनके वालिद अजाब में मुब्तला है। सरकार गौसे जिलानी के पास आए, अर्ज किया है कि या वलीउल्लाह यह हाल है। फिर आने पर सरकार ने इरशाद फरमाया, क्या तुम्हारा बाप कभी मेरे मदरसे से गुजरा? उन्होंने कहा कि हुजूर इसका इल्म है, बल्कि तवील रिवायत है, वो पूरी अर्ज करें। इरशाद फरमाया, इसका एक जुमला यह है, अगर वो हमारी मजलिस में आ जाता, हमारे मदरसे में बैठ जाता तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे अजाब ना देता था। तो इस तरीके से एक तो लोगों की तवज्जो इस तरीके से मोड़ी और फैजान का चश्मा उसे बना, और तीसरा हुजूर गौसे पाक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने लंगर जारी कर दिया था। क्या दुनिया से आने वालों के लिए इतने मुतमव्वल तरीन लोग भी जो खाना नहीं खा सकते वो हुजूर गौसे पाक की खानका शरीफ के लंगर में पकता था, और उसकी तादाद भी यहाँ तो शागिर्दों की तादाद हजारों में, ये तो आते रहेंगे, लेकिन उस दस्तरखान से इस्तेफादा करने वालों की तादाद भी सैकड़ों में नहीं हजारों में होती, और ये तादाद कभी कभी तो 70,000 हो जाती है और कभी उसके दुगनी भी हो जाती है। पीराने पीर सरकार उनके लिए सारे इंतजाम उसी अंदाज में करते। एक लतीफे के तौर पर तमसीलन एक बात अर्ज करता हूँ, कितना शाही इंतजाम आपने कर दिया। एक मरतबा आपके पास कोई आकर कहा, हुजूर ये लोग जो आते घिरे पड़े हुए इनके लिए ऐसा शाही पकवान होता जो बादशाह वक्त के पास भी नहीं होता, इतना अजीम खाना इनको खिलाते, तो उल्टा यहाँ तरबियत हासिल करने के बजाय इनके नफ्स मोटे हो जाए। तो फरमाया क्या किया जाए? इरशाद फरमाया, नबी अकरम की सुन्नत के मुताबियात में इन्हें जव और गेहूँ की रोटी और एक किस्म का सालन दिया जाए। प्यारे पे सरकार गौसे आजम दस्तगीर रजी अल्लाह अन्हु मुस्कुरा के इरशाद फरमाया, जैसा चाहो। दो तीन दिन में मेरे आका उस खानखा लंगर खाने से गुजरे तो क्या देखते हैं, लोगों के चेहरे उतर गए, पेट गल गए, कमरें झुक गई, ज़ौफ़ उन पर तारी हो गया।
फिर आने पर सरकार गौसे आजम ने एक दो को बुला के पूछा कि ये हालत तुम्हारी कैसे हो गई, तो इरशाद फरमाया कि हुजूर आपके लंगर का खाना जब से बदल गया है तब से हमारी हालत, मेरे पीर ने लोगों को ऐसे खिलाया, अल्लाह ने आपकी वो अदा इतनी पसंद कर ली कि कयामत तक गौसे आजम की 11वीं के नाम पर महीना महीना भर गरीब वो खाता है जो साल भर उसके घर उसको मयसर नहीं आता। तेरे वालिद बुजुर्गवार के एक मामू थे, 11वीं शरीफ करते तो 11 बकरे जिबा करके ऐसी बिरयानी पकाते कि उनके गांव में कोई दूसरा आदमी वैसी बिरयानी का तसव्वुर नहीं करता, वो हर साल खिला देते। एक हैदराबाद के बुजुर्ग हैं, हाल में इनका इंतकाल हुआ, नाम बोलना नहीं चाहता, उनका हाल ये था, 11वीं शरीफ का महीना आता तो सबसे बड़े देग में 11 देगे पकवाते, पूरे हैदराबाद की बिरयानी आलम में मशहूर है और उस खानखा की बिरयानी पूरे हैदराबाद में मशहूर थी, तो 11 देगे पकाते, सैकड़ों बकरे जबा करते, लोगों को खिला देते। मेरे सरकार ने खानखा में बुलाकर उम्मत के इंसानियत के लोगों को खिलाना अल्लाह को ऐसा पसंद आया, रब तबारक व तआला ने वो खिलाना गौसे आजम के नाम से कयामत तक बाकी वो बरकरार रख दिया। लोग ये कहते हैं ये 11वीं क्या है, यही है 11वीं जो हुजूर गौसे पाक ने अच्छा बना के लोगों को खिलाया था, अल्लाह को वादा पसंद आ गई, अल्लाह पर तबारक व तआला बरकतन इसको मुसलमानों में राइज कर दिया। खाने वाला खा रहा है, खिलाने वाले खिला रहे हैं, ये बीच में देख के अफसोस क्यों कर रहे हैं? वो आपने लतीफा सुना होगा बाज़हन में बिठाने, अल्लाह ने नेमतें बुजुर्गों को अता फरमाई, मुकाम अल्लाह ने अता फरमाया, मर्तबा अल्लाह ने दिया, अजमतें अल्लाह ने दी, उनके नाम की बरकरारी के लिए सारे इंतजामात अल्लाह ने फरमाए। अरे नादान जो इंसान बड़े बड़े बादशाह थे, अपनी जिंदगी गुजारने के लिए उन्होंने बड़ी बड़ी इमारतें बनाई, आज उनके कब्रों के अंदर अबाबील लटक रहे हैं। ये अल्लाह वाले जिन्होंने अपना सब कुछ रब के नाम पे कुर्बान कर दिया, इनके दरबारों में चले जाओ तो ना दिन नजर आता है ना रात नजर आती है, और जब सफ में खड़े हो जाते हैं तो शहीनशाह नजर आता है ना वजीर नजर आता है, एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद और अयास, ना कोई बंदा रहा ना कोई बंदा नवाज, ये इनकी बारगाहों का ना इनसे कंपेयर करते हो, तो सुनो अल्लाह दे रहा ये ले रहे होंगे, अफसोस इनको क्यों हो रहा? तो मैं कहता अफसोस करने वालों के पीछे हल्की से मत पड़ना, या तो लेने वालों में से रहना या तो देने वालों में से रहना, अफसोस से हाथ मलने वालों के साथ कभी नहीं रहना, और ये मलते मलते रहना जिनका मुकद्दर अल्लाह ने बना दिया वो मनहूस हमें और आपको क्या दे और ले सकते हैं, इनकी सोहबतों से बचाओ। अल्लाह अपने महबूबों को दे रहा है, वो अपने कर्म अल्लाह से ले रहे हैं, जैसे निकम्मों को दे रहे हैं, ये देने लेने वाले का जो मामला शुरू से चल रहा है, ये अफसोस में क्यों पड़ते? उनके लिए एक लतीफा करके बात खत्म करता हूँ। कोई बादशाह था, बड़ा मजाही आदमी था, उसका हिस्से मिजा बेदार था, मजा थी, दरबार में बैठा हुआ और बड़े अकलमंद उसके जो वजरा थे बैठे हुए थे, उसने कहा कि अरे भाई मेरे को समझ में नहीं आ रहा, मेरे पूरे जिस्म पे हर तरफ बाल ही बाल है। क्या है? बाल ही बाल है, मेरे हथेलियों पे बाल नजर नहीं आते, इसकी वजह क्या होगी? एक होशियार वजीर बैठा हुआ, उससे वो उठ के खड़े हो गया, हुजूर आपके हाथ पे बाल रह भी कैसे सकते, बाल रह भी कह सकते हो? okay? वो क्यों? कहा आप इतने दयालु हैं, सखी हैं, हमेशा देते रहते हैं, देते रहते हैं, देते रहते हैं, तो बालों की मजाल क्या है, वो हाथ पे रह जाए। बादशाह मुस्कुरा दिया कि थोड़ी देर के वक्फे के बाद कहा चलो तुम्हारी बात मान लेते हैं, मैं बड़ा सखी हूँ, मैं बड़ा दयालु हूँ, मैं बड़ा दाता हूँ, दे रहा हूँ, तो मेरे हाथ के बाल घिस गए, मगर ताज्जुब यह है कि तेरे हाथ पे भी तो बाल नहीं है। उसने कहा कि हुजूर इसके पीछे भी एक खास बात है। फरमाया वो क्या है? सरकार जब देते हैं मुझे देते हैं, जब अता करते हैं मुझे अता करते हैं, सखावत का जब दरिया बहता है तो लेने वाले फकीरों में सबसे पहले मैं रहता हूं, तो आप सखावत का दरिया बहा रहे हैं और मैं उससे लेते लेते उससे फायदा उठाते उठाते मेरे हाथ के बाल घिस गए। बादशाह मुस्कुरा दिया, अच्छा मेरे देते देते घिस गए, तुम्हारे लेते लेते घिस गए, मगर ताज्जुब यह है जितने दरबारी बैठे हुए उनमें किसी एक के हाथ पर एक भी बाल नहीं। कहा हुजूर उसकी भी एक वजह, उसकी भी एक वजह, जब आपके देन की आपके अता की ज्यादा तवज्जो मेरी तरफ हुई, आप देते रहे मैं लेता रहा, तो ये बैठे हसद के मारे जलकर हाथ मलते मलते इनके बाल क्यों करे? इनसे इनकी सोहबतों से अपने को बचाओ।
रब ने जो कुछ अता फरमाया इन महबूबों के सदके अता फरमाया है। कयामत में जो कुछ होगा इनकी नस्बतों की बरकत से होगा। हम इत्तेबाए रसूल, इताअत रसूल, गुलामी रसूल में ज़िंदगी अल्लाह की रज़ा के लिए बसर करना है, लेकिन उस माहौल से दूर रहकर जो बेअदबी का माहौल हो, गुस्ताखी का माहौल हो, बेतवल्लाह वालों के दरबारों से काटने का माहौल हो, इससे अपने आप को बचाए रखो। इसमें दुनिया वक्त सलामती रब तबारक व तआला अपने फजल व करम से मुझे और आपको पीराने पीर सरकार गौसे जीलानी की बेशुमार फुयूदात से, बरकात से, हसनात से मालामाल फरमाए। हुज़ूर गौसे पाक के अताओं की बारिश हम गुलामों पर अल्लाह करता रहे और उस बारिश में हम तमाम नहाते रहे। इस तरह हमें दुनिया की तहारत और पाकिजगी भी नसीब हो और उनके दरबारों का क़ुर्ब भी नसीब हो। जब कयामत में उठना हो तो उनके सदरों में अल्लाह हमारा हशर फरमा दे। आमीन बिजाहिल नबील अमीनिल करीम वअला आलिहिल किराम वबनिहिल करीम अलगौसिल अज़मिल जिलानी अजमईन। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून वसलामुन अलल मुरसलीन वअलहम्दुलिल्लाह।